1000 रुपए का पैरेट है ये, बट काट काट के मेरे हाथ से खून निकाल दिया। तो आज सुबह को मेरे बाइक को 90 की स्पीड पे भाग के मैं गया था एक गुस्सा अमेज़न पैरेट को देखने के लिए, जो कि बस मुझे सिर्फ और सिर्फ काटना चाह रहा था। बट फिर भी मैंने हिम्मत नहीं हारी और 3 घंटे लगा के इसका फेवरेट फूड देके इसका मैंने ट्रस्ट जीत लिया। और लिटरली इसके बाद जो हुआ ना, मैंने तो बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। जो पैरेट 3 घंटे पहले मुझे काटने की कोशिश कर रहा था, अभी वो मेरे गोदी पे ही सो गया। तो इस गुस्से अमेज़न पैरेट को सुला के मैं निकल जाता हूँ इस भाई के सेटअप को थोड़ा सा एक्सप्लोर करने के लिए। और सबसे पहले मेरा नजर जाता है इन डबल रेड फैक्टर पाइनएप्पल के ऊपर।